Good morning, students. I hope that you all are aware about what are verbs, right? So because you have studied about verbs, so it is also important that we know how to use them while we are speaking or writing, or even if we are conveying some message to someone, right? So today the topic that I took to explain is subject verb agreement. So let's go ahead and study the rules which actually covers the usage of the verbs in the English language. So first is subject verb concurred. What actually is this? Yes, students, I'm quite sure that you are confused, because in the last slide I told that we are going to study about what? Subject verb agreement. Now in this slide I am telling you what is subject verb concurred, isn't it? So let me make this clear that concurred means agreement. That means if whenever you're going to find subject verb concurred or subject verb agreement, both are correct, because concurred means agreement. Alright? So subject verb concurred suggests that the verb agrees with the number and person of the subject. In other words, a singular subject takes a singular verb and a plural subject takes a plural verb. Quite easy, right? You know, we know that agar hum ek single person ke baare mein baat karenge, toh obviously there will be a singular verb. But if you're going to talk about a plural subject, that means, for example, if I'm saying I am speaking or I am teaching, so I am a singular subject, I is a singular subject. So the verb here will be singular, I am teaching, right? If two teachers are teaching, and then we'll say that we are teaching. So yahan hum plural subject le rahe hain, aur uska to verb kya hoga? Obviously a plural one. See, example, I am reading a book. Here you can see there is singular subject and the verb is also singular. Second, they are reading books. Here there is plural subject and the plural verb. See, in sentence 1, the subject I is in the singular number and the verb am is also singular. In sentence 2, the subject they is in plural number and the verb are is also in the plural, and same goes with the third one. See, so you can see that in the above sentences the verbs have changed according to the person of the subject. First mein hum ek person ke bare mein baat kar rahe hain, to verb bhi usi ke according change hua hai. In the second and third sentence we are talking about more than one person or two or more than two persons. Thus we all know that the verb agrees with the subject in number and person. So this is known in grammar as subject-verb agreement. The subject should agree with the verb. Isse hum kehte hain subject-verb agreement. Jahan subject jo bhi ho, I, we, he, she, wo uske verb se agree karna chahiye. Let's move forward. So the rules, these, students, you have to pay a lot of attention and you have to go through the video again and again to make yourself clear about the rules, because these rules are very important. These are going to be very useful in your further life as well. See, two singular subjects connected by or, either or neither nor require a singular verb. So this rule says that if two singular subjects are connected by either, they always take a singular verb. Okay? See, as you can see, my aunt or my uncle is arriving by train today. Matlab kya ho raha hai? Yahan hum kisi ek ki baat kar rahe hain. Ya to meri, my aunt or my uncle. We have used this word or here. Right? Ya isme ek ki baat ho rahi hai. Ya to meri aunt ya mere uncle will be arriving today by train. Next, neither Ishan nor Krishna is available. So here again you have an option to pick any one of them, right? You don't have to pick both of them. So see here again, neither Ishan nor Krishna, matlab in dono mein se na to Ishan aa raha hai na Krishna. So here we are talking only about one person. Jab bhi or nor ye sari cheeze aati hain, yahan hum kiske bare mein
बात कर रहे हैं, हम सिर्फ एक चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं. क्लियर? और मीन्स वन और वन, या तो एक या तो दूसरा, मतलब दोनों यूज नहीं होंगे यहाँ. क्लियर? सी इन द नेक्स्ट वन, सी बिकॉज जस्ट कीप दिस थिंग क्लियर इन योर माइंड दैट वेन देर इज अ यूसेज ऑफ और, इट्स नेवर गोइंग टू कन्वर्ट इन अ प्लूरल सब्जेक्ट. दैट मीन्स यहाँ सिर्फ एक ही के बारे में बात हो रही है, तो जब हम एक के बारे में बात हो रही है तो इट्स ऑब्वियस कि ये प्लूरल सब्जेक्ट नहीं होगा या प्लूरल वर्ब यहाँ नहीं आएगा. नाउ नेक्स्ट वन, द वर्ब इन एन और ईदर और नीदर नॉर सेंटेंस एग्रीज विद द नाउन और प्रोनाउन क्लोजेस्ट टू इट. अब यहाँ important, neither the plates nor the serving bowl goes on that shelf. Like earlier also I told you, b-o-w-l ko hum pronounce karenge bowl. Clear? The verb bowl is a singular subject here, and because it is a singular subject, it will always be followed by a singular verb. Coming to the next slide, so going ahead, as a general rule, use a plural verb with two or more subjects when they are connected by and. This is obviously very easy and I'm sure this is very clear in your mind ki agar hum kisi do cheezon ke bare mein baat kar rahe hote hain to hum hamesha kya likhte hain beech mein, and. Aur and hamesha kya denote karta hai, that there is a addition. Sita and Ram will come today. Matlab Sita aur uske sath kaun aa raha hai, Ram. To yahan hum addition kar rahe hain. Addition means and. So here there is addition happening, and because there is addition, it is going to be plural. ठीक है, like earlier मैंने last slide में आपको क्या बताया था, जब और आता है then one और one आएगा उसमें, and when you are using and, तो इसमें car will be one plus बाइक विल बी वन. मतलब यहाँ हम कार तो है ही है, और कार एंड अ बाइक आर मीन्स ऑफ, आर माई मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. मतलब वो कार से भी जाता है और बाइक से भी जाता है. आर माई मीन्स ऑफ एडिशन, मतलब इन दोनों में ऐड हो रहा है, मतलब वो कार और बाइक दोनों चीज़ हो रही है. ठीक है, अगर इसी जगह इफ़ वी कीप और हियर, तो या तो वो क्या कह रहे हैं, या तो मैं कार से जाता हूँ या मैं बाइक से जाता हूँ. ठीक है, अब ये यहाँ क्या बता रहा है कि मैं दोनों चीज़ मेरे ट्रांस मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है. सी अगेन योर, मिस्टर एंड मिसेस गुप्ता आर हैविंग लंच. देर आर टू पर्सन्स, मिस्टर एंड मिसेस गुप्ता, दैट मीन्स हस्बैंड एंड वाइफ आर हैविंग लंच. मतलब दो लोग, टू पर्सन्स, एज यू कैन सी इन द ब्रैकेट. नेक्स्ट, दिल्ली एंड मुंबई आर बिग सिटीज. अगेन योर, दिल्ली और मुंबई की बात हो रही है कि दोनों बड़ी सिटीज हैं. मतलब यहाँ दो सिटीज के बारे में बात हो रही है. Now, if two singular nouns joined by and refer to same person or thing, the verb must be singular. अब students, pay more attention here. जैसे हमने earlier क्या बताया था कि जब भी and होता है, that means addition होता है, that means हम two persons के बारे में बात कर रहे हैं, right? But there are also some few cases where जहाँ and आएगा but वो एक ही पर्सन के बारे में बात हो रही है. जैसे एग्जाम्पल यू कैन सी हियर, द पोएट एंड सिंगर इज डेड. मतलब इसमें क्या बताया जा रहा है कि एक पर्सन वो पोएट भी है, पोएट भी था, क्योंकि अब डेड है तो वी आर गोइंग टू डिनोट एज था. वो पोएट भी था और वो सिंगर भी था, और वो क्या हो गया, नाउ ही इज डेड. तो हम किसके बारे में बात करें, एक ही पर्सन के बारे में जो पोएट भी था और सिंगर भी था, और ही इज डेड. इसलिए हमने इज यूज किया है यहाँ, क्योंकि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट अ सिंगुलर सब्जेक्ट. क्लियर? अब आई रिपीटेड अगेन सो दैट यू वोंट गेट कंफ्यूज्ड. अर्लियर इससे ऊपर वाले रेड जो लिखे हुए हैं, ये जो सारे स्टूडेंट्स के रेड से मैंने लिखे हुए हैं, ये सारे रूल्स हैं. सो नाउ व्हेन आई एम गोइंग टू गिव यू दिस इन PPT फॉर्म, मेक श्योर यू हैव टू राइट दिस विद ब्लैक पेन, बिकॉज दीज आर द रूल्स, एंड देन आई हैव गिवन यू द एग्जाम्पल्स. ऑलराइट, एंड इससे पहले हमने पढ़ा था अ कार एंड अ बाइक आर माई मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. यहाँ एडिशन हो रहा था,
एक पर्सन दो चीज़ों के बारे में बता रहा था, बट कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ एंड तो लगता ही है, पर हम मोस्टली एंड को देख के हमें क्या लगता है कि दैट इज़ द एडिशन, बट नो, देर आर फ्यू सेंटेंसेस जहाँ एंड लगता है पर वहाँ सिर्फ एक पर्सन की बात हो रही है, जैसे यहाँ द पोएट एंड सिंगर इज डेड. क्लियर स्टूडेंट्स? अगर मैं दूसरा बोलूँ, एक और एग्जाम्पल दूँ, फॉर एग्जाम्पल द पोएट एंड द सिंगर डैश डेड, इसमें क्या आएगा? क्योंकि द आ रहा है मतलब हम दो पर्सन के बारे में बात करें, द पोएट एंड द सिंगर. अगर द लग जाता है दैट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट टू पर्सन, तब यहाँ क्या लगेगा? तब यहाँ लग सकता है आर डेड. ठीक है, बट नाउ हियर इन दिस एग्जाम्पल वी हैव नॉट यूज द, तो दैट मीन्स वी आर टॉकिंग अबाउट अ सिंगल पर्सन. द पोएट एंड सिंगर इज डेड. एक पर्सन था जो पोएट भी था और सिंगर भी था, उसकी डेड हो चुकी है. बट इन सेकेंड सेंटेंस द पोएट एंड द सिंगर इज डेड, एक पोएट था और एक सिंगर था, दोनों मर चुके हैं. सो इन दैट केस वी आर गोइंग टू यूज आर. क्लियर? मूविंग अहेड, समटाइम्स द सब्जेक्ट. ऑलराइट, सो बाय नाउ वी हैव स्टडीड अबाउट द यूसेज ऑफ एंड और ईदर, राइट? सो नाउ वॉट अबाउट द यूसेज ऑफ कनेक्टर्स? कनेक्टर्स क्या होते हैं? जो किसी सेंटेंस को कनेक्ट करते हैं, राइट? उसे हम क्या कहते हैं? कनेक्टर्स. सो वर्ड्स लाइक अलोंग, एज वेल एज, बिसाइड्स, नॉट, एक्सेट्रा, दीज आर कनेक्टर्स. सो इन दैट केस वेन एवर यू हैव कनेक्टर्स लाइक एनी ऑफ दीज, इन दैट केस योर वर्ब विल एग्री विद द फर्स्ट सब्जेक्ट दैट यू हैव यूज्ड. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, लेट्स नॉट टेक अ फर्स्ट एग्जाम्पल राइट नाउ. Second example, the politician along with his friends is expected shortly. इसका हिंदी में translation क्या है? एक politician है along with his friends, he is expected shortly, मतलब वो बहुत जल्द आने वाले हैं. तो हमने यहाँ इस क्यों लिखा है? क्योंकि ये rule क्या बताता है कि जब भी कोई connectors जैसे along, with या as well as ऐसे connectors लगते हैं, तो हम उसका क्या करते हैं? हम हमेशा जो उसका सब्जेक्ट होता है, फर्स्ट सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वन, ठीक है, इसको हम क्या लेते हैं? फर्स्ट सब्जेक्ट दैट यू हैव यूज्ड, यू आर गोइंग टू कंसीडर द वर्ब शुड एग्री विद द फर्स्ट सब्जेक्ट. और फर्स्ट सब्जेक्ट में हम पॉलिटिशियन, हम एक पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ क्या यूज़ किया? हमने यहाँ यूज़ किया इज. क्लियर? सो दे आर कनेक्टेड विद अलॉन्ग विद. नाउ कमिंग कम बैक टू द फर्स्ट एग्जाम्पल, एक्साइटमेंट वाला. Excitement as well as nervousness is the cause of her shaking. So both of them here, excitement and nervousness, are abstract noun which are used here. So again, excitement cannot be counted or it cannot be converted into singular or plural. So of course, in that case also, we are going to take subject one. So here the verb should agree with the subject one, that is excitement, and that is the reason why we have used here is. Clear? See again, he as well as his classmates is hardworking. इसमें subject one क्या है? He, एक person, एक लड़के के बारे में बात कर रहे हैं. वो as well as his classmates. Whenever, again I am repeating, whenever you are going to find as well as, along, besides, तो हम हमेशा उसका subject one को देखेंगे और उसी के behalf में उसकी verb decide करेंगे. Never get confused, क्योंकि इसमें लिखा हुआ है his classmates. आप confused हो सकते हैं कि उसके classmates के भी बारे में बात हो रही है, तो इसको हम R लिख देते हैं. No, we are going to always consider as subject one, which is he. तो यहाँ किसके बारे में बात हो रही है? यहाँ एक singular subject के बारे में बात हो रही है, एक लड़के के बारे में बात हो रही है. Going ahead, use a singular verb with distances, periods of time, sums of money, etc. when considered as a unit. So now, example, 3 miles is too far to walk. See, 3 miles is actually a distance. So now, because we are considering entire thing as a single unit, hence we have used it एज अ सिंगुलर वर्ब. ठीक है, क्योंकि हम यहाँ ऊपर क्या लिखा हुआ है, इट इज़ कंसिडर्ड एज अ सिंगल यूनिट. 3 miles को हम एक सिंगुलर यूनिट ले रहे हैं, इसके वजह से द वर्ब हियर इज सिंगुलर वर्ब. सी द नेक्स्ट वन,
5 years इज द मैक्सिमम सेंटेंस फॉर दैट ऑफेंस. ऑफेंस मतलब कोई भी अगर क्राइम है उसके लिए 5 साल की सज़ा काफ़ी है, इसका हिंदी मीनिंग है. सी हियर 5 years, दो 5 years साउंड्स लाइक प्लूरल विच एक्चुअली इज राइट. 5 years को अगर हम देखा जाए तो वो काफ़ी साल की बात हो रही है, बट वी कंसिडर हियर 5 years एज अ सिंगल यूनिट अगेन. So hence it will be followed by a singular verb. So that is the reason why we have written here is. ठीक है. I walk 10 kilometers every day. तो यहाँ 10 kilometers again is considered as a single unit. Some nouns which are plural in form but singular in meaning takes a singular verb. सी whenever वी फाइंड फिजिक्स, अगर हम फर्स्ट टाइम देखते हैं तो हमें क्या लगता है, क्योंकि एस लगा दिया है तो इसमें ऑब्वियसली ये प्लूरल होगा राइट. बट ऐसा नहीं होता है, कुछ नाउन्स जो प्लूरल होते हैं इन फॉर्म बट दे आर सिंगुलर इन मीनिंग, क्योंकि फिजिक्स क्या है, फिजिक्स एक सब्जेक्ट है, क्योंकि वो एक सब्जेक्ट है दैट इज द रीजन वाई वी हैव यूज हियर इज. क्लियर, वी हैव यूज हियर इज. नेक्स्ट, civics is quite difficult. Again, see here, there are many subjects like economics. So these subjects, क्योंकि इसके इनके पीछे s लगता है तो many might confuse कि ये s लग रहा है तो ये plural होगा, but ऐसा नहीं होता है. इसको again we are going to denote as, because these are singular things, so इसके singular verbs ही लगेंगे. Next, with collective nouns. So आई एम श्योर दैट ऑल ऑफ यू आर अवेयर कि कलेक्टिव नाउन्स क्या होते हैं राइट. कलेक्टिव नाउन्स सच एज ग्रुप्स, ओके. कलेक्टिव नाउन्स में हम हमेशा याद रखेंगे कि कलेक्टिव ज्यूरी या फिर कुछ भी अगर हम बोलें तो वो इट डिपेंड्स अपॉन हाउ पीपल आर टॉकिंग. ज्यूरी, क्योंकि एक ज्यूरी क्या होते हैं, ज्यूरी का मतलब एक्चुअली होता है अ ग्रुप ऑफ जजेस, ओके. तो जज के बारे में बात कर रहे हैं तो मोस्टली अगर आपने देखा होता है जज कैसे होते हैं, जज एक ही नहीं होता है, दो तीन होते हैं, पर दैट डिपेंड्स अपॉन कि आप किसके बारे में बात कर रहे हैं. द जजेस आर वेटिंग. द जज अगर हम उसको एज ए इंडिविजुअल लेंगे तो हम उसको, जैसे हमने लास्ट टाइम भी पढ़ा था, सिंगल यूनिट में बात कर रहे हैं क्योंकि वो दोनों में सही साउंड करेगा. जजेस आर या जजेस इज, अगर आप दोनों लिखते हैं तो बोथ आर करेक्ट, बट दैट डिपेंड्स अपॉन कि वो किसके बारे में कैसी बात हो रही है. नाउ नेक्स्ट रूल, नाउन्स विच इंडिकेट द नेम ऑफ अ कंट्री, प्रोविंस और टाइटल ऑफ अ बुक टेक अ सिंगुलर सब्जेक्ट. दैट मीन्स अगर कोई भी नाउन, जैसे कोई भी एक नेम ऑफ अ कंट्री अगर हम लें, जैसे इंडिया, इंडिया इज़ अ वेरी पॉपुलर कंट्री, बट अगर हम देखें तो इंडिया में कितने सारे लोग होते हैं राइट. बट अब हम उन सारे लोगों को क्या ले रहे हैं, इंडिया के अंदर उसे एज अ इंडिविजुअल काउंट कर रहे हैं, तो यहाँ क्या आएगा, वो इज सिंगुलर सब्जेक्ट होगा. दिस इज़ वन रूल. और द टाइटल ऑफ एनी बुक, लाइक एग्जाम्पल मैंने यहाँ एग्जाम्पल लिया द अरेबियन नाइट्स, ये एक बुक का नाम है, इज़ अ कलेक्शन ऑफ स्टोरीज. When you go through it, Arabian Nights, अगर आप एक word ही simple पढ़ते हैं तो because we are using nights here, s, तो you might get confused कि ये plural हो सकता है, but ऐसा नहीं होता है क्योंकि the name of a country, province or title of the book always takes a singular subject. Next, nouns which are plural in form but singular in meaning are followed by a singular verb. Example, इसमें क्या है, देखो nouns which are अगेन इसमें एस लग रहा है तो हमें क्या लगेगा, हमेशा कि एक पर्सन के बारे में बात नहीं हो रही, इसमें कई पर्सन के बारे में बात हो रही है. बट इनका अगर हम मीनिंग देखें तो इनका मीनिंग सिंगुलर निकलता है. जैसे न्यूज़ इज शॉकिंग, न्यूज़ का फुल फॉर्म आई एम श्योर एवरीबडी आर अवेयर ऑफ. तो न्यूज़ क्या होती है, क्योंकि ये एस लग रहा है तो मैनी माइट कन्फ्यूज कि ये बहुत सारे न्यूज़ के बारे में बात हो रही है, बट हम किसके बारे में बात करें, सिर्फ एक न्यूज़. फॉर एग्जाम्पल अगर हम कोरोना वायरस की न्यूज़ ले लें तो हम वो सिर्फ एक न्यूज़ के बारे में बात करें, दैट इज़ द रीज़न वाई इट इज़ ऑलवेज गोइंग टू फॉलो बाय अ सिंगुलर वर्ब. लाइक मीजल्स इज़ अ ड्रेडफुल डिसीज़, यहाँ एक डिसीज़ के बारे में बात हो रही है और एक डिसीज़ के बारे में बात हो रही है, दैट मीन्स वी आर गोइंग टू टेक अ सिंगुलर वर्ब. क्लियर.
Next, noun phrase as subject. See, verb must agree with the head word. Example, one of the boys lives in our lane. Lives here singular ही होता है. See, real subject is one. किसके बारे में बात हो रही है? Head word किसे बोलते हैं? जो subject होता है. तो इसमें real subject क्या होता है? One. We are not going to count boys. अगर boys आता तो plural हो जाता है, क्योंकि हम यहाँ एक ही के बारे में बात हो रहे हैं. जैसे for example, अगर आपके class teacher या फिर कोई भी class में teacher अगर आपको बोलता है, one of you please get me a book. क्योंकि there is a strength of 30 people, उसमें अगर बीच में एक teacher बोलता है, students, any one of you please come here. तो क्या बोल रहे हैं teacher? That means तुम में से कोई एक आओ. तो किसके बारे में बात हो रही है? Only one. That means it is always going to have a singular verb. Clear? See now, each, every and everyone are followed by a singular verb. ठीक है, हमेशा याद रखना कि each, every और everyone, ये हमें इनके हमेशा singular verb ही होंगे. जैसे अगर मैं बोलूँ each one of you keep quiet और each one of you finger on your lips, अगर हम क्लास में कोई भी एक टीचर बोले each one of you finger on your lips, मतलब हर एक बच्चा put finger on your lips. ठीक है, तो हर एक इंडिविजुअल की बात हो रही है. तो यहाँ क्योंकि एक हर एक इंडिविजुअल की बात हो रही है, तो इट इज़ ऑलवेज गोइंग टू बी सिंगुलर. सो ईच वन ऑफ दीज इज वेरी लवली. ईच आ गया, दैट मीन्स इट इज़ ऑलवेज गोइंग टू बी फॉलोड बाय अ सिंगुलर वर्ब. नाउ नेक्स्ट, इन सेंटेंसेस बिगिनिंग विद देयर the verb agree with the number of the noun that follows. See again here, there जब भी ये word आएगा, it is going to agree with the number of nouns that follows. For example, यहाँ ऐसा कुछ नहीं बताया कि singular होगा या plural होगा. यहाँ क्या बोला गया है कि there के बाद आपको सब वो देखना पड़ेगा, उसके आगे का noun, whether there के आगे singular की बात हो रही है, एक person की बात हो रही है, एक person से ज़्यादा की बात हो रही है. Now see in the first example, There is a huge rush in the market. अब क्या बताया जा रहा है कि एक मार्केट में बहुत ज़्यादा रश है. रश मीन्स देर इज अ लॉट ऑफ पीपल देर. तो इसको ह्यूज रश को हम लोगों ने क्या लिया? वी आर टेकन दैट एज अ इंडिविजुअल, राइट? तो इसलिए हमने इस लिखा हुआ है. अगर हम इसी जगह में लिखती देर डैश मैनी पीपल, तो अब क्या बात हो रही है? यहाँ काफ़ी लोगों की बात हो रही है एक साथ में, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? देर आर मैनी पीपल. बट ह्यूज रश को हमने एज अ इंडिविजुअल, एज अ ग्रुप लिया है, इसलिए हमने लिखा है देर इज. क्लियर? नेक्स्ट, देर आर 40 गर्ल्स इन अवर क्लास. अब क्या बताया गया है? यहाँ काउंटिंग दे रखी है, नंबर दे रखा है कि देर आर 40 गर्ल्स. एंड ऑफकोर्स अगर यहाँ टू भी लिखा होता, टू गर्ल्स, तो इसका सब्जेक्ट क्या होता? इसका सब्जेक्ट प्लूरल होता. तो हियर देर आर 40 गर्ल्स, तो देर आर 40 गर्ल्स, देर के बाद यहाँ क्या बताया गया है? 40 गर्ल्स को हम क्या बोलेंगे? प्लूरल होगा सब्जेक्ट, ऑब्वियसली. सो हियर वेन एवर यू आर गोइंग टू फाइंड देर, यू हैव टू रीड द फुल सेंटेंस. अगर आपको पता चल रहा है कि सिर्फ एक ही के बारे में बात हो रही है, तो यू आर गोइंग टू यूज इस. एंड इफ यू गेट टू नो दैट हियर दे आर टॉकिंग अबाउट मेनी पीपल और मोर देन वन और टू पीपल, देन यू आर गोइंग टू यूज आर. क्लियर? मूविंग फॉरवर्ड, When two subjects together express one idea, the word may be in singular. That means, two and two makes four. Or, bread and butter is my favorite breakfast. तो यहाँ क्या बताया जा रहा है? When there are two subjects, when they express one idea together. For example, I love roti and chawal. तो इसमें क्या बताया जा रहा है? रोटी एंड चावल को एक्सप्रेस एक आइडिया दिया जा रहा है सिर्फ एक. ब्रेड एंड बटर इज माई फेवरेट सब्जेक्ट. नाउ लास्ट रूल, नाउन्स सच एज गुड्स मीन्स शूज, सीजर्स, पीपल, ग्लासेस, पुलिस एक्सेट्रा. एंड डिस्क्रिप्टिव्स, डिस्क्रिप्टिव्स किसे कहते हैं? विच डिस्क्राइब समथिंग इन डिटेल. फॉर एग्जाम्पल, द रिच, द पुअर, The needy, the blind, etc. are plural and take plural verbs. मतलब ये सारे, जैसे for example shoes, of course you know shoes, a pair of shoes, shoes के बारे में बात हो रही है, मतलब दो पैर हैं.
scissors, people, people, जब हम people term use करते हैं तो people से हम term से क्या पता चलता है, we are talking about more than two people, right? So same it, as well as in descriptives like the rich, the poor, the rich means the rich people. तो again वहाँ काफ़ी लोगों की बात हो रही है. The needy, needy आजकल if we are talking about whenever we talk those are the needy people. Needy मतलब यहाँ फिर से और काफ़ी लोगों की बात हो रही है. Needy में और the blind में they cover a lot of people. So they are always going to take plural and plural verbs. For example, my shoes are not so bad. Like I told, क्योंकि shoes, a pair of shoes अगर हम बोलते हैं तो shoes क्या होते हैं, हमेशा दो होते हैं. तो that is the reason why here it is taking plural verb are. Then scissors are not sharp. Scissors again here that is plural. Alright students, I hope that we have done with all the rules and I'm sure that you would have learned something from it. And yes, of course, if you'll go through the video only once, you won't be able to clear all your concepts properly. So I request you all to go through the video again and again so that you'll know about all the rules. Clear? And if you have any doubt, you can ask me, and you have to go through these rules very properly because these are very important rules and they are always going to help you in the future as well, because it is going to improve your English. Alright students, just go through all the rules, and if you have any doubt, you can ask me all your queries. Thank you students.